ये देखें जी व्यूअर्स, हाल निकले थे हम वेनेजिया मॉल से, और वेनेजिया मॉल के बाहर ही जो है वो माशाल्लाह सिग्नल के ऊपर पीछे से एक ट्रक ने जो है वो हिट कर दिया गाड़ी को, और वहाँ पे टाइम काफ़ी ज़ाया हो गया। और मुझे यहाँ टर्की का इतना आइडिया नहीं है ट्रैफिक रूल्स और उन चीज़ों का, तो खड़े हुए गाड़ी सिग्नल पे खड़े हुए पीछे से ट्रक ने हिट किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई नुकसान नहीं हुआ है। लेकिन तो एक रूल को पूरा करना था, तो दुबई के रूल्स डिफरेंट हैं वहाँ पे ड्राइविंग के, और यहाँ पे फ़र्स्ट टाइम ये इंट्रैक्शन, पुलिस आई नहीं, काफ़ी देर खड़े रहे लेकिन पुलिस तो नहीं पहुँची। फिर कागजी कार्रवाई करके अभी निकले हैं, और तूफ़ान है, बादो 12 का सामना है, ट्रैफिक का बुरा हाल है। ये आप देख रहे हैं लाइटनिंग कितनी बुरी तरह ये पेशिंग हुई तो थी आज स्टॉर्म की, तो वो थी तो 3-4 बजे, लेकिन अभी 7 बजे जो है वो पहुंचा है स्टॉर्म, और हम ये आवाज़ सुन रहे हैं आप स्टॉर्म की। और चलें, पहुंच रहे हैं हम, ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, शदीद ट्रैफिक में और बारिश में और तूफ़ान में। इंशाल्लाह खैरियत से घर पहुंचेंगे। आप देखें, एंजॉय करें ज़रा ये रोड की ट्रैफिक और तूफ़ान जो गरज बरस रहा है। शदीद तूफान, निकाले जा रहे हैं। सही और फिर बहुत तेज है। शदीद तूफान है और गाड़ी चलाना भी मुश्किल हुआ है। ओहो हो वो लाइटों से बहुत कम नजर आ रहा है। ऐसे डाउन
आराम से आराम से आराम से पैनिक नहीं हो शहर से घर पहुंचा अल्लाह ये किया फ्लडिंग ओह शिट फ्लड हुआ निकल जा यार निकल जा अल्लाह खैर ये डर रहा है अब मुझे अल्लाह कितने किलोमीटर है बाकी आगे 13 किलोमीटर ये बहुत है आगे जाना है ओए इधर से तो पानी निकल आया ओए ये क्या? फ्लडिंग है अब डर ये है फ्लडिंग का ओए क्या फ्यूचर किस तरफ जा रहा है बस कम हो गई अब तो कम हो गया गाड़ी जा रही है या राइट अब चला फ्लडिंग ना हो अल्लाह मियां जी फ्लडिंग से बचा देना ओ पूरी सड़क पे आ गए हैं जी और फिर से तेज हो गई ना ओए होए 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 यहाँ से राइट जाना फिर से यहाँ से राइट जाना हवा नहीं चाहिए फॉग हो रही है चलो ए
व्यूअर्स अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से बखैरियत घर पहुंच गए। बहुत शदीद बारिश, लाइटनिंग और तूफ़ान था। तूफ़ान की पेशनगोई के पेश नज़र ही हम वेनेज़िया मॉल से जल्दी निकल गए थे कि तूफ़ान से पहले हम घर पहुंच जाएं, लेकिन ये ट्रक का हिट करना और फिर इस पर टाइम ज़ाया हो जाना और फिर तूफ़ान का सामना करना ही पड़ गया। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा थी, जैम थी और बहुत देर लगी सड़कों पे ट्रैफिक जैम में। बहरहाल एक बैड एक्सपीरियंस था, ट्रक का हिट करना भी और ट्रैफिक का सामना, तूफ़ान का सामना और ये सब चीज़ें एक एडवेंचरस एक्सपीरियंस था। थोड़ा टेंशन ज़दा भी था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बखैर वाफ़ियत घर पहुंच गए। और वेनेज़िया मॉल से हम निकले थे, उसका व्लॉग इंशाल्लाह जल्द आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगेगा। अल्लाह हाफ़िज़।